कभी सोचा है कि हमें हिचकी यानी कि हिकअप्स क्यों आते हैं? आइए जानते हैं। दरअसल हमें हिकअप्स हमारे डायफ्राम की वजह से आते हैं। तो जब हम सांस लेते हैं हमारा डायफ्राम सिकुड़ता है और एयर को लंग्स के अंदर ले लेता है, और जब हम सांस छोड़ते हैं हमारा डायफ्राम रिलैक्स हो जाता है, जिससे कि एयर बाहर आती है। हालांकि कभी कभी ये कॉन्ट्रैक्शन ठीक से काम नहीं कर पाती, क्योंकि कभी कभार आप जल्दी जल्दी खाना खाते हो तो आपका डायफ्राम इरेगुलरली कॉन्टैक्ट करता है। तो जब आप सांस लेते हो तो एयर आपके वॉइस बॉक्स में आ जाती है और वोकल कार्ड जल्दी से बंद कर देती है, जिससे कि आपको हिचकी होती है। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें और ट्रू और फैक्ट्स चैनल को सब्सक्राइब भी करें, ताकि आगे भी आपको ऐसी जानकारी मिलती रहे।